He stalks in his vivid stripes. The few steps of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. पहले स्टैंजा में कवि पिंजरे में रहने वाले बाघ के बारे में लिखते हैं कि वह पिंजरे का बाघ अपने शांतिमय क्रोध तथा अपने चमकदार धारियों में शांति के साथ गद्दीदार तलवे पर अपने पिंजरे में कुछ कदम चलता है। अर्थात एक बाघ पिंजरे में है। उसके शरीर पर बनी धारियां बहुत चमकीली हैं। उसके पैरों के तलवे गद्देदार व मुलायम है, इसलिए वह बिना कोई आवाज किए चल रहा है। लेकिन उसकी शाही चाल मात्र कुछ कदमों तक ही सीमित है। क्योंकि वह पिंजरे में बंद है, इसलिए वह क्रोधित दिखता है, परंतु शांत रहता है। He should be lurking in shadow, sliding through long grass, near the water hole, where plump deer pass. दूसरे स्टैंगा में कवि जंगल में रहने वाले बाघ की बात करते हैं। वह कल्पना करते हैं कि वह बाघ छाया में घात लगाए बैठा होगा। वह किसी जलाशय के पास घास में दुबक कर अपने शिकार की प्रतीक्षा कर रहा होगा। वह अवश्य ही किसी मोटे ताजे हिरण पर आक्रमण करने की तैयारी में होगा। He should be snarling around houses at the jungle's edge, bearing his white fangs, his claws, terrorizing the village. तीसरे स्टैया में फिर से कवि जंगल में रहने वाले बाघ के बारे में लिखते हैं कि जंगल में रहने वाले बाघ जंगल के छोर पर स्थित घरों के चारों ओर गुर्रा रहा होगा। अपने लंबे तीक्ष्ण सफेद दांतों तथा अपने पंजों को दिखाते हुए गांव के लोगों को भयभीत कर रहा होगा। But he's locked in a concrete cell, his strength behind bars, stalking the length of his cage, ignoring visitors. चौथे स्टैंगा में कवि अपने मन की बात लिखते हैं कि वह बाघ जो कि जंगल में स्वतंत्र था, पिंजरे में डाल दिया गया है। उसे कंक्रीट की मजबूत कोठरी में कैद कर दिया गया है। उसकी शक्ति को सलाखों के पीछे बंद कर दिया गया है। वह दर्शकों की परवाह न करते हुए अपने पिंजरे की पूरी लंबाई में चलता रहता है। He hears the last voice at night, the patrolling cars, and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars. पांचवें स्टैंगा में कवि ने रात के समय में पिंजरे के बाघ की स्थिति के बारे में बताई है। वह लिखते हैं कि पिंजरे में बंद बाघ रात को गश्त के लिए घूमती हुई कारों की अंतिम आवाज को सुनता है और वह अपनी चमकदार आंखों से चमकीले तारों को घूरता है।